अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्कार दोस्तों। मैं हाँ थोड़ा होस्ट नुमान खादिम वड़ाइज ते अज दी वीडियो च आपां रिएक्ट करांगे मनकीरत औलख दे गाने दे उते। मनकीरत औलख बड़े मशहूर पंजाबी सिंगर ने, उन्होंने गाना बनाया जिहदा टाइटल है पाकिस्तान ते जिहड़ा थंबनेल है उहदे विच उन्होंने शाहमुखी दे विच भी ते गुरमुखी दे विच भी ते नाल अंग्रेजी दे विच भी पाकिस्तान लिखे है। 6.4 मिलियन व्यूज़ उन्होंने पहले दिन के अपलोड से ही मिले ने, जिहड़े कि बहुत ज़्यादा ने। लगता बड़ा इंट्रस्टिंग गाना है और एक हमेशा तो असं वेंदे आए हैं साढ़े चढ़ते वाले पासे तू लेंदे वाले पासे बारे चंगे चंगे गाने बनाए जाते हैं। मुख्तलिफ मूवियां ने हरमिंदर गिल ने बड़ा काम किया है। लॉरिए मूवी उन्होंने बनाई जी, फिर अंग्रेज मूवी से वो भी इंज ही है। लाहौर गाना अलग दी लाहौर दी है, बड़ा मशहूर गाना है। हाँ, रणजीत बावा के गाने के भी है जेडे रह गए लाहौर में, वह भी हूँ साढ़े आ। तो कोक स्टूडियो के भी इवें के गाने तुम सुन गए हो कि जिदे लिरिक्स हैं वागे दे बार्डर ते रापुछ दी लाहौर दे। तो हमेशा चढ़ते वाले पासियां ने लेंदे वाले पासियां वाले और लेंदे वाले पासियां ने यानी साढ़े पाकिस्तानी वाले पासियां ने भी तुहाडी बारे मुहब्बत ते प्यार नूं वधाया, क्योंकि पंजाब ते इक ही है। तो अज यह गाना एक होर एफर्ट हो सकता है, वेखने आ किवें मनकीरत औलख ने चढ़ते ते लेंदे पंजाब दे बारे कोई गाना बनाया। आपां वीडियो शुरू करने। सुख संघेड़ा साहब ने डायरेक्टर ये गाने दे स्नैपचैट टोरंटो दे विच किंजा कमल पाकिस्तानी नेम ठीक है के पाकिस्तान तो सी ऐड हो गई ओ बिलोंग कर दी लाहौर नू सी गल हेलो तो भी अगे तुर पई पहला कर दी गनौर मेनू सी गल कीती मैं पंजाबी च जदों कहंदी उर्दू ही मुझे आती है ਜਦੋਂ ਹੌਬੀਜ਼ ਦੇ ਬਾਰੇ ਪੁੱਛਿਆ ਕਹਿੰਦੀ ਗੋਲੀ ਵੀ ਚਲਾਨੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਮੈਂ ਵੀ ਚੱਟ ਰਿਪਲਾਈ ਵੇਟ ਅ ਮਿੰਟ ਹੂ ਆਰ ਯੂ ਲਾਹੌਰ ਤੋਂ ਬਿਲੋਂਗ ਕਰਦੀ ਹੈ ਪੰਜਾਬੀ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਸਿਰਫ ਉਰਦੂ ਹੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਲਾਹੌਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਕੈਪੀਟਲ ਹੈ ਲਾਹੌਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਲਾਹੌਰ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਦੇ ਲੋਕ ਵੀ ਨੇ ਯਾਨੀ ਜਿਹੜੇ ਨੌਨ ਪੰਜਾਬੀ ਵੀ ਲਾਹੌਰ ਜਾ ਕੇ ਵਸੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਪੰਜਾਬੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਪਰ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਲਾਹੌਰ ਦੀ ਕੁੜੀਆਂ ਜਦੋਂ ਉਰਦੂ ਬੋਲਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪੰਜਾਬੀ ਅੰਦਰੋਂ ਨਿਕਲਦੀ ਹੈ ਭਾਵੇਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸਨੇ ਰਿਸਰਚ ਕਰਕੇ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਕਿ ਲਾਹੌਰ ਦੀ ਕੁੜੀ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਹੋਣੀ ਅਤੇ ਦੂਸਰਾ ਇਹ ਸੁਲਤਾਨੇ ਡਾਕੂ ਦੀ ਬੱਚੀ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਗਨ ਚਲਾਉਣੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਉਹ ਕਿਹੜੀ ਕੁੜੀ ਜਿਹੜਾ ਅਸਲਾ ਲੈ ਕੇ ਫਿਰਦੀ ਉਹ ਕਿਹੜੀ ਹੈ ਉਸਾਮਾ ਬਿਨ ਲਾਦਨ ਦੀ ਕੁੜੀ ਜੰਪੀ ਐਸੀ ਲਾਹੌਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਜਿਹਨੇ ਅਸਲੇ ਚੁੱਕੀ ਫਿਰਦੇ ਨੇ ਯਾਰ ਲਿਟਰਲੀ ਸਾਡੇ ਵਾਲੀ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਅਸਲੇ ਦਾ ਇੱਕ ਉਹ ਕੀ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਓਬਸੈਸ਼ਨ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਪੰਜਾਬ 'ਚੋਂ ਕਾਫੀ ਹੱਦ ਤੱਕ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ ਕੁੜੀਆਂ 'ਤੇ ਯਾਰ ਮੇਕਅਪ ਬੈਗ ਪਰਸ ਜੂਲਰੀ ਕੋਈ ਫੈਸ਼ਨ ਸ਼ੋ ਕੋਈ ਕੁਕਿੰਗ ਕੋਈ ਹੋਰ ਐਵੇਂ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੋਬੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੋਲੋ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ ਇਹ ਕਿਹੜਾ ਭਾਵੇਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹਨੇ ਦੱਸਤਾ ਖੈਰ ਅੱਗੇ ਗਾਣਾ ਮੈਨੇ ਤੇਰੇ ਜੈਸੀ ਵੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਜਦੋਂ ਹੌਬੀਜ਼ ਦੇ ਬਾਰੇ ਪੁੱਛਿਆ ਕਹਿੰਦੀ ਗੋਲੀ ਤੇ ਚਲਾਨੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਮੈਂ ਵੀ ਚੱਟ ਰਿਪਲਾਈ ਸੱਟਿਆ ਤੇਰੇ ਜੈਸੀ ਵੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਜਦੋਂ ਪਾਉਂਦਾ ਸੀ ਮੈਂ ਫੋਟੋ ਕੋਈ ਵੀ ਲਿਖ ਭੇਜਦੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਸੀ ਮੈਂ ਵੀ ਬਿਊਟੀਫੁੱਲ ਕਹਿਣੋਂ ਹਟਿਆ ਲੱਗ ਕਹਿਣ ਗਿਆ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਸੀ ਜਦੋਂ ਪਾਉਂਦਾ ਸੀ ਮੈਂ ਫੋਟੋ ਕੋਈ ਵੀ ਲਿਖ ਭੇਜਦੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਸੀ ਮੈਂ ਵੀ ਬਿਊਟੀਫੁੱਲ ਕਹਿਣੋਂ ਹਟਿਆ ਲੱਗ ਕਹਿਣ ਗਿਆ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਸੀ ਟੈਟ ਹੋਏ ਨੇ ਜ਼ਿਬਾਰੀ ਮੰਗ ਲਈ ਟੈਟ ਹੋਏ ਨੇ ਜ਼ਿਬਾਰੀ ਮੰਗ ਲਈ ਕਹਿੰਦੀ ਸ਼ਰਮ ਸੀ ਮੁਝੇ ਆਤੀ ਹੈ ਜਦੋਂ ਹੌਬੀਜ਼ ਦੇ ਬਾਰੇ ਪੁੱਛਿਆ ਕਹਿੰਦੀ ਗੋਲੀ ਵੀ ਚਲਾਨੀ ਆਤੀ ਹੈ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਹਾਂ ਇਹ ਠੀਕ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕਲਚਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਕਾਮਨ ਹੈ ਈਵਨ ਨੋਨ ਮੁਸਲਿਮ ਸਾਡੇ ਫਰੈਂਡ ਵੀ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਕਲਚਰਲੀ ਏਡਾ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ ਗਿਆ ਜਿਵੇਂ ਇਟਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਾਓ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਚਾਓ ਹਰ ਕੋਈ ਕਹਿੰਦਾ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਰਿਲੀਜੀਅਸ ਨਹੀਂ ਸਾਡੇ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਰਹੇ ਮੋਰ ਕਲਚਰਲ ਨੇ ਅਤੇ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਦੇ ਨੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਮਤਲਬ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਹੋਵੇ ਨਾ ਯਾਰ ਬੜਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਉਸਤਾਦ ਕਿਆ ਕਾ ਬਾਤ ਕਿਆ ਬਾਤਾਂ ਦਿਨ ਅਰੀਆਂ ਰਾਤਾਂ ਅਤੇ ਦੂਸਰਾ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ ਜਿਹੜੀ ਪਾਰੀ ਮੰਗੀ ਅਤੇ ਉਹ ਸ਼ਰਮਾ ਗਈਆਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਕੁੜੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਨਹੀਂ ਕੁਛ ਕੁਛ ਸ਼ਰਮੀਲੀਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ गोली गाली चल जाती है यहाँ पर भी आम जी
करते हैं हम खड़का दड़का रोज 6 बजे शाम जी। फ्लो है कहते मुझे सोनी है, फ्लो है कहते मुझे सोनी है, चंडीगढ़ विच डेरे बम्ब बम्ब फेंक देते यार है तेरे मेरे, बम्ब बम्ब फेंक देते यार है तेरे मेरे, बम्ब बम्ब फेंक देते। उन्हों पुछया प्यार की हुंदा, केंदी शादी के बाद जो होता, वो जीते जीते नू वो कहन लग पई, गज पैदा तू लाहौर में होता। उन्हों पुछया प्यार की हुंदा, केंदी शादी के बाद जो होता, वो जीते जीते नू वो कहन लग पई, गज पैदा तू लाहौर में होता। मन करतन सदा नखरो, मन करतन सदा नखरो, प्यारी छोरियां पसंद आती हैं। काश पैदा तू लाहौर में होता, काश जमदा तू लाहौर दे विच। यार पंजाबी कुड़ी है, उत्तो जड़ा यार तुसी ड्रेस पवाया, असी अरबी नहीं। मैं इटली च रहना, ऐ गेटअप अरबी लड़कियां दा हुंदा है, सीरियन लड़कियां दा हुंदा है, अफ्रीकन लड़कियां दा हुंदा है, साडे पाकिस्तानी लड़कियां दा ए गेटअप नहीं हुंदा 99% ऑफ द टाइम। प्यारी छोरियां पसंद आती हैं, ओ प्यारी छोरियां नहीं यार, सोहणियां कुड़ियां तैनूं पसंद आंदियां ने, सोहणियां नारां पिछे तो लगा है। ये आंदियां ने यार लाहौर दियां कुड़ियां, यार कम ऑन मन किरत औलक, यार औलक है औलक, साडे आले पासे भी बहुत ने, एवें ते ना कर यार। जद्दे बारे पुछिया केंदी गोली भी चलानी आती है, मैं भी जट रिपला ही सट्टिया तेरे जैसी भी पता नहीं आती है। जदों हॉबी जद्दे बारे पुछिया केंदी गोली भी चलानी आती है, मैं भी जट रिपला ही सट्टिया तेरे जैसी भी पता नहीं आती है। पाकिस्तान, असी यह गाना पूरा सुनिया, ये दो तीन मेरी ऑब्जरवेशन ने। सब तो पहले कि यार जो लड़की का ड्रैस से, जो भी वीडियो डायरैक्टर से उन्होंने थोड़ी रिसर्च कर लेनी चाहिए थी। जो ड्रैस विखाया है वह अरेबिक्स का ड्रैस होंगे, जनरली साढ़े पाकिस्तानी कुड़ियों का ड्रैसिंग एवें की नहीं होंगी, ही कपड़े पाँदी ने जिमें इंडियन पंजाब स्पैशली माझे दियाँ कुड़ियाँ पाँदियाँ ने। और पाकिस्तानी अटायर तो बहुत ज़्यादा मशहूर ने और वेखे भी होने ने। बॉलीवुड ने पहले ही पाकिस्तानियों थोड़ा यूपी या बिहार का करके विखाया है पाकिस्तानी पंजाबियों मन, शायद वो रिलीजन की वजह ना एवें करते हैं। हालांकि पाकिस्तानी पंजाबियों का कल्चर उही है जरा ओवरऑल पंजाबियों का कल्चर है, असी ना ही साफे ते टोपियां पा के उवें फिरने हैं और ना ही कुड़ियां जिहड़ियां ने इहो जे ड्रेसिस पांदियां ने। ते दूजा जिहड़ा उर्दू दे विच इन्हां ने इंप्लीमेंटेशन करती, पता नहीं कित्थों इन्हां ने रिसर्च की और इन्हां दा की कलैक्शन दा सिस्टम सी। उर्दू जिहड़ी है लाहौर दे विच नहीं बोली जाती, अंदरूने शहर लाहौर दी कुड़ी होवे ना ओदी उर्दू एवें दी हुंदी है कि मैंने आज गोलगप्पा खाया मुँह में रखा और पाट गया। तो तुहानूं शायद रिसर्च किसी ने सही नहीं करके दी। यह दो तीन ऑब्जरवेशन ने, लेकिन मैं बहुत शुक्रगुजार हाँ कि उन्होंने चलो चढ़ते पंजाब वालों लेंदे पंजाब के बारे गल की और सांझ की गल की, जी पहले अरविंदर गिल या इस तरह के होर लोग भी करते रहे हैं और सानूं मुख्तलिफ चढ़ते पंजाब के गाणियां विच लेंदे पंजाब की खिच नज़र आती है। एक बहुत अच्छी काविश है, कंपोजिशन अच्छी सी लिरिक्स से, तो थोड़ा जहा वीडियो डायरेक्शन से अगर रिसर्च बैटर होंगी तो काफ़ी हद तक पाकिस्तानी पंजाब को अच्छी तरह रिप्रजेंट कर सकता सी। जिन्हें भी व्यूअर जो इंडियन पंजाब तो वेख रहे हैं वो अगर नहीं जानते और इस चीज़ को हकीकत समझते हैं तो मैं उन्होंने कहाँगा कि पाकिस्तानी पंजाब दी कुड़ियां मुंडे तो लोगों के बारे रिसर्च करो तो तुम्हें पता लगेगा अं थोड़े है तुम भी असी हो। इस ही आप वीडियो एंड करने हैं, बहुत शुक्रिया, इंशाल्लाह मिलेंगे आप नैक्सट वीडियो के किसी होर रिएक्शन के नाल या किसी इनफॉर्मेटिव वीडियो के नाल। रब रखा।